أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون سورة البقرة آيات نمبر 277 278 اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان آیات میں سود کا تذکرہ کرنے کے بعد ایمان والوں کا تذکرہ فرمایا ہے، یہ بتانے کے لیے کہ سودی کاروبار کرنے والے، سودی لین دین اور اس میں مشغول رہنے والے، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا ہے۔ واللہ لا يحب كل كفار اثيم، اس لیے کہ سودی لین دین کرنے والے وہ حقیقت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کے ناشکرے ہوتے ہیں اور گنہگار ہوتے ہیں۔ اس کے فوراً بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان والوں کی ایک اچھی صفت بیان فرمائی کہ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے شک جن لوگوں نے ایمان لایا اور نیک عمل کیا، ایمان لانے کے بعد نیک عمل کرنا یعنی برائیوں سے محفوظ رہنا، سودی کاروبار سے محفوظ رہنا، وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ اور انہوں نے نماز قائم کی، وَآتَوُ الزَّكَاةَ اور زکوٰۃ ادا کیا، لَهُمْ أَجْرُهُمْ عِندَ رَبِّهِمْ ان کے لیے ان کے رب کے پاس ان کا اجر ہے، وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ ان پر نہ کوئی مستقبل کا خوف ہوگا اور نہ وہ اپنے ماضی سے کسی چیز سے غمزدہ ہوں گے۔ تو سود کے ذکر کے بعد ایمان والوں کی جو صفتیں بیان فرمائی ہیں کہ ایمان لانے کے بعد آدمی کو نیک عمل کرنا چاہیے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت خاص طور پر نماز کا اہتمام کرنا چاہیے اور زکوٰۃ ادا کرنا چاہیے۔ اگر کوئی شخص یہ صفات کا حامل ہوتا ہے تو ایسی صورت میں وہ سودی لین دین سے محفوظ ہو جاتا ہے، اس لیے کہ نیک عمل اس کو برائیوں سے روکتے ہیں، اسی طرح سے نماز کی پابندی بھی اسے باقاعدہ فواحش اور منکرات سے روکتی ہے، جیسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز فحشات اور منکرات سے روکتی ہے۔ اسی طرح سے زکوٰۃ ادا کرنا، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ انسان کے دلوں میں دوسروں کے لیے ہمدردی پیدا کرتا ہے، جبکہ سود میں ہمدردی نہیں ہوتی، مطلب پرستی ہوتی ہے، لوگوں کی مجبوری کا غلط فائدہ اٹھانا ہوتا ہے، اور زکوٰۃ میں آدمی کسی کی مجبوری کا غلط فائدہ نہیں اٹھاتا، اپنا کمایا ہوا اپنی محنت کا پیسہ دوسروں کے لیے صرف کر دیتا ہے اور ہمیشہ کے لیے اس کو بھول جاتا ہے، اسے واپس بھی نہیں لیتا، چاہے جائے کہ زیادہ لے، اس کا تھوڑا بھی حصہ واپس نہیں لیتا ہے، بس یہ امید کرتا ہے کہ میں نے اللہ کے بندوں کی مدد کی ہے تو مجھے اس کے بدلے میں صرف آخرت میں ثواب چاہیے۔
तो जो इंसान सवाब की नीयत से इंसानों की मदद करता है तो ऐसी सूरत में वह इंसान कभी भी किसी इंसान की मजबूरी का गलत इस्तेमाल नहीं कर सकता। या अय्युहल्लज़ीन आमनू तक़ुल्लाह वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन। फिर अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, ऐ मोमिनो अल्लाह से डरो और जो सूद बाकी है उसे छोड़ दो। वज़रू मा बक़िया मिनर रिबा, जो सूद बाकी है उसे छोड़ दो, यानी अगर आपने किसी को कर्ज दिया है और उससे बाकायदा सूद आना है, 10,000 रुपया आपने किसी को कर्ज दिया था और अभी तकरीबन 15,000 रुपया आपको आने हैं, यानी 10,000 आपका आना है और 5,000 ऊपर सूद आना है, तो अल्लाह फरमाते हैं उधर मा बकिया मिनर रिबा, जो सूद ऊपर है उसको छोड़ दो। आपने 10,000 रुपया दिया था, बस 10,000 रुपया ले लो और जो ऊपर सूद का दोनों ने आपस में मुआहदा किया हुआ था वो मुआहदे को खत्म कर दो। वदरू मा बकिया मिनर रिबा इन कुंतुम मुमिनीन, अगर हकीकत में तुम मोमिन हो, इसलिए कि तुम्हारा हक उतना ही है जितना तुमने सामने वाले को दिया है। एक आदमी मजबूरी में आपसे कर्ज लेता है, आपसे मदद मांगता है और आप उसको और ज्यादा मजबूर बनाते हो कर्ज सूद के जरिए, तो इस तरह से एक मजबूर को ज्यादा मजबूर कर देना, ज्यादा परेशान कर देना, ये गुनाह का काम है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज्जतुल वदा के मौके पर सहाबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम से खिताब करते हुए कई बातों की नसीहत फरमाई थी और उनमें से एक बड़ी नसीहत आपकी ये थी कि मुसलमानों, आज मैं सूद को अपने पैरों तले रोंद रहा हूँ। इन्ना रिबल जाहिलियत मौजूउन तहता कदमैया, जाहिलियत में यानी आज से पहले जिन लोगों ने भी कर्ज देकर सूद लिया था या सूद लेने वाले हैं, सूदी लेन चल रहा है, अभी सामने वाले से लेना बाकी है, तो आज के दिन ये सुन ले कि मैं सूद को अपने पैरों के नीचे रोंद रहा हूँ। और इन तमाम सूदों में जो अलग अलग कबीले के लोग, अलग अलग मालदार लोग गरीबों से ले रहे हैं, उनमें से सबसे पहले अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब, इन्होंने जिनको कर्ज दिया हुआ है और वो सूद पर है, तो आज मैं ऐलान कर रहा हूं कि मेरे चचा ने अगर किसी को कर्ज दिया था और उसका सूद बाकी है तो सबसे पहले मैं उस माहदे को खत्म कर देना चाहता हूं। अब यहां से अगर कोई शख्स अब्बास को पैसा वापस करे तो सिर्फ उतना ही पैसा दे जितना के पैसा उन्होंने लिया था, जो सूद का माहदा हो गया हुआ था वो माहदा आज से खत्म हो गया। इस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा लोगों से कहा, जो सूद का पैसा बाकी है वो छोड़ दो। और अब उसकी शुरुआत आपने अपने घर से की कि आप कितने खानदान से की कि मैं अपने घर से इसकी शुरुआत कर रहा हूं, लिहाजा सब लोग अपना सूद छोड़ते चले जाएं। फइन लम तफअलू, लेकिन याद रखना अगर तुमने ऐसा नहीं किया, मालूम हो जाने के बावजूद भी आप कर्ज पर सूद ले रहे हो, उसको नहीं छोड़ रहे हो, फइन लम तफअलू फअज़नू बिहर्बिन मिनल्लाहि व रसूलिही, तो ऐसी सूरत में अल्लाह और उसके रसूल के जानिब से जंग का ऐलान सुन लो। मतलब यह हुआ कि बाकायदा अल्लाह के बंदे को मजबूर करके आप अल्लाह तबारक व ताला से, अल्लाह तबारक व ताला की मुखालफत करना चाहते हो, और जो अल्लाह के बंदों को मजबूर करेगा, परेशान करेगा, अल्लाह तबारक व ताला उसे माफ नहीं करेगा। खदीजा बिनते खुवैलद रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गारे हिरा से अपने घर वापस आए थे, परेशान थे, घबराए हुए थे, तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा था, कल्ला वल्लाहि ला युख़ज़ीकल्लाहु अबदा,
अल्लाह तबारक व तआला आपको कभी रुसवा नहीं करेगा, कभी परेशान नहीं करेगा। क्यों परेशान नहीं करेगा? इन्नका लतसिलुर रहीम व तहमिलुल कल व तकसिबुल मादूम व तकरिज ज़ैफ व तुईन अला नवाइबिल हक। इसलिए कि आप अल्लाह के बंदों की मदद करते हो, अल्लाह के बंदों के खैरखा हो। जो अल्लाह के बंदों के बंदों का खैरखा होता है, अल्लाह तबारक व ताला उसकी मदद करता है, उसको हर परेशानी से महफूज कर लेता है। और इसके बरक्स जो इंसान अल्लाह के बंदों को तकलीफ देता है, तो अल्लाह तबारक व ताला कल क़यामत में बाकायदा उसकी नमाजों को भी बर्बाद कर देता है। तो यहाँ पर इस बात का ऐलान कर दिया गया कि अगर आपने इंसानों को मजबूर करना नहीं छोड़ा, तो ये समझ ले कि आप अल्लाह तबारक व ताला से मुखालफत मोल ले रहे हैं, और अल्लाह कभी भी आपको तबाह बर्बाद कर सकता है। فَإِن لَّمْ تَفْعَلُوا فَأَذَنُوا بِحَرْبٍ مِّنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَإِن تُبْتُمْ فَلَكُمْ رُءُوسُ أَمْوَالِكُمْ। अगर आप तौबा कर लेते हो, आपने किसी को कर्जा दिया था और उससे वादा किया था कि इतने परसेंट इसका सूद रहेगा, तो अब आपने आपको मालूम हो जाने के बाद या दिल में अल्लाह का खौफ पैदा हो जाने के बाद आपने छोड़ दिया, अब यहाँ से आप तौबा कर लेना चाहते हैं कि अभी तक के मैंने इतना कारोबार कर लिया है, लेकिन आज से मैं ये कारोबार नहीं करूँगा। फ़इन तुबतुम, अगर आप तौबा कर लेते हो, ये सारा काम छोड़ देते हो, फलकुम रुऊस व अमवालिकुम, तो आपका हक असल माल है। असल माल जो आपने दिया था उतना ही आपका हक है। आपने 10,000 दिया था, बदले में 12,000 लेना चाह रहे थे, आपको पता चल गया, आपने 2,000 छोड़ दिया, कहा कि अब ये 2,000 ऊपर मैं नहीं लूंगा क्योंकि ये सूद है। लेकिन आपका जो हक है यहाँ पर वो 10,000 है, वो 10,000 आप ले सकते हो। 10,000 तो आपका हक है, वो आपको लेना है, लेकिन ऊपर जो आप लेना चाहते थे उसे आप छोड़ दो। फ़इन तुबतुम फलकुम रुऊस व अमवालिकुम ला तज़लिमून व ला तुज़लमून। न आप सामने वालों पर जुल्म करो और न आप पर जुल्म किया जाएगा। यानी आप लोगों को पैसा कम देकर ज्यादा ले, ये जुल्म है, लिहाजा किसी के साथ ऐसा जुल्म मत करो। और ऐसा भी नहीं होगा कि आपके साथ जुल्म किया जाए, इसलिए कि जितना पैसा आपने किसी को कर्जा दिया था, जरूरी है कि उतना पैसा आपको दे दिया जाए। ऐसा ना हो कि लोग कर्ज लेने के बाद गायब हो जाएं, लोग धोखा देने लगे, 10,000 रुपया कर्ज दिया था, लिया था, बाद में मुकर गया, मैं 8,000 लिया था, मैंने तो 8 ही लिया था, देने वाला कह रहा कि मैं 10 दिया हूं और लेने वाला कहता है मैंने 8 लिया है। इस तरह से एक आदमी किसी के साथ हमदर्दी करना चाहता है, मदद करना चाहता है, और सामने वाला उस आदमी का गलत फायदा उठाकर उसका पैसा हड़प लेना चाहता है, तो अल्लाह फरमाते ऐसा भी नहीं होगा। इसलिए कि हमारे माशरे में दोनों तरीके होते हैं, या तो मालदार सामने वालों से सूद लेते रहते हैं, और कुछ ऐसे लोग होते हैं लोगों से कर्जे बहुत लेते हैं, वापस करने का नाम नहीं लेते। जब भी आप मांगने चले जाओ गायब हो जाते हैं, फोन बंद कर देते हैं, घर पे ताला मार देते हैं, एड्रेस तब्दील कर देते हैं, घुमाने लगते हैं, और जब ज्यादा ही वो आदमी पीछे पड़ जाए तो उल्टा धमकी देने लगते हैं, आइंदा हमारे घर पे नहीं आना वरना फना को आपके पीछे लगा देंगे, वरना आपका फना काम टेढ़ा कर देंगे, ये काम में आपके रुकावट डाल देंगे। अब यहाँ दूसरे तरीके से बाकायदा उस कर्ज देने वाले आदमी को तकलीफ दी जाती है। अब वो देने वाला आदमी डरने लगता है और कहता है छोड़ दो, जाने दो, हमने सदका समझकर उसको छोड़ दिया, हमने सदका समझकर छोड़ दिया। अब आइंदा से अगर कोई आदमी इस आदमी से कर्ज मांगेगा तो फिर वो कभी ऐसी कर्ज देने की हिम्मत नहीं करेगा कि आदमी के साथ भला करो और आदमी हमारा पैसा लूट के भाग जाए, वादा करे खिलाफ वर्जी करने लगे, हम ही को धमकियां देने लगे,
तो क्या हमारा माल ऐसे बांटने के लिए है? कोई भी आए मोहब्बत से मुंह बनाकर मांगे और जब पैसा उसके पास चला जाए तो आस्तीन चढ़ाने लग जाए। तो अल्लाह फरमाते हैं वला तुज़लमून, तुम्हारे ऊपर जुल्म नहीं किया जाएगा क्योंकि तुमने लोगों से हमदर्दी की हो, तुमने तो लोगों की मदद की है, लिहाजा तुम्हारे तुम पर भी जुल्म नहीं किया जाएगा, तुम्हें भी हक दिलाया जाएगा। وَإِنْ عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ إِلَى مَيْسَرَةٍ, लेकिन साथ में कर्ज के लेन देन में एक चीज की तरफ इशारा किया गया है कि अगर आपने किसी को कर्ज दिया है तो वापसी के लिए जरा उसे मोहलत भी दे दो, वापसी के लिए मोहलत भी दे दो। हो सकता है कि आपने एक महीने का टाइम दिया था तो एक महीना इंतजार कर ले, एक महीने की बात हो गई थी, एक महीना इंतजार कर ले, एक महीने के बाद मुतालबा करें उससे। ऐसा ना हो कि एक महीने का वक्त दिया, तीन चार दिन के बाद ही मांगना शुरू कर दिया। वह इनका नुसरतिन फनजरतुन इला मैसरा, उसने एक महीने का वक्त इसलिए लिया था कि उसके हिसाब से ऐसा अंदाजा था कि एक महीने में वापस करने में उसके लिए आसानी है। और कभी ऐसा भी हो सकता है कि हमने एक महीने का इंतजार किया, महीने के बाद हम जाते हैं सामने वाले से अपना कर्जा मांगने के लिए तो वो आदमी कहता है नहीं अभी भी हमारे पास नहीं आया, कुछ दिन और इंतजार कर ले, कुछ दिन और रुक जाए, फना के पास से पैसा आना बाकी है, फना से मुझे लेना बाकी है। तो इस तरह से बाकायदा वो और ज्यादा और आगे मोहलत मांगने लगे। तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं वइन काना दू उसरतिन फनजरतुन इला मैसरा, अगर कभी वक्त बढ़ जाए, जो वादा था एक महीने का वादा था, एक महीने के दरमियान वो नहीं दे सका तो आप उसे परेशान न करो। हो सकता है वो आदमी मजबूर है, अगर वाकियतन मजबूर है तो फनजरतुन इला मैसरा, और थोड़ी सी मोहलत दे दो उसको, और थोड़ी सी मोहलत दे दो, लेकिन इस मोहलत के बदले में आप अपना पैसा मत बढ़ाओ, उसे मोहलत दे दो ताकि थोड़ा सा उसके लिए आसानी हो जाए, ताकि उसके लिए और आसानी हो। और किसी तरह से वो शख्स पकड़ ले उसको, उधर बिठाइए उसको वहां पर, किसी तरह से उस आदमी को आसानी हो और आसानी के साथ वो आपको पैसा अदा कर दे। और अगर कभी थोड़ी सी मोहलत और बढ़ जाती है तो उसकी मजबूरी का ख्याल रखें, इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं आप किसी को कर्ज देते हो, उसने एक महीने का वादा किया है, जब तक के अपने पैसे की वापसी का आप इंतजार करते रहते हो तब तक के अल्लाह तबारक व ताला आपको जितना आपने पैसा दिया है रोजाना उतने सदके का सवाब अता फरमाता है। इस वजह से कि मैंने पैसा कमाया है और आपके हवाले कर दिया, वापस लेने के लिए मैं इंतजार कर रहा हूं, आज है, कल है, परसों है, तरसों है, दरमियान में कभी मुझे जरूरत भी पड़ सकती है, फिर भी मैंने इंतजार कर लिया, नहीं ठीक है मैंने वादा किया था बाद में ले लेंगे। अपना पैसा दूसरे को देकर आप खतरा मोल लेते हो, आप सब्र करते हो, दरमियान में जरूरत पड़ जाए तब भी आप सब्र करते हो, तो यह सवाब का काम है। मुसनद अहमद की रिवायत, नबी फरमाते हैं कि उसको बाकायदा जितना पैसा दिया है उसने उतना पैसा सदका करने का सवाब अल्लाह तबारक व ताला देता है। और अगर वक्त मुतय्यना वक्त में वो न दे सके, ताखीर हो जाए और आपने फिर मोहलत दे दिया उनको, एक महीने की मोहलत थी फिर नहीं दे सका, आपने कहा ठीक है और पांच दिन और दस दिन, आपने और उसकी मियाद बढ़ा दी, मोहलत दे दिया आपने, तो आपने अल्लाह के बंदे पर और ज्यादा रहम किया। तो नबी फरमाते हैं ऐसे आदमी को बाकायदा दिए हुए डबल पैसे सदका करने का सवाब मिलता है। इस तरह इस्लाम हमदर्दी की तालीम देता है, कर्ज देना ये हमदर्दी है,
ये सामने वाले के साथ बहुत बड़ा एहसान है। और अगर कोई आदमी ऐसे एहसान पर एहसान फरामोश बन जाए, जहां हम सूद की मजम्मत करते हैं वहीं हम कर्ज लेकर भागने वालों की मजम्मत करना चाहिए। हमारे माशरे में सूदी कारोबार के बढ़ने का एक बड़ा सबब कर्ज लेने वाले धोखेबाज होने की वजह से है। जो लोग कर्ज लेते हैं और जमानत नहीं देते, धोखा दे देते हैं, झूठ बोलने लगते हैं, मुकरने लगते हैं, इसी वजह से, इसी डर के बिना पर बाकायदा अच्छे अच्छे लोग कर्ज पर सूद लगा देते हैं कि मैं इससे मांगता जाता हूं ये पलटता जाएगा, इनकार करता जाएगा, टाइम बढ़ाता चले जाएगा, मुझे परेशान करेगा, मैं क्यों परेशान रहूं, पैसा मैंने दिया है, परेशानी मेरी हो, चलिए बेहतर है कि सूद लगा दो इसके ऊपर, अगर इस पर सूद लगाऊंगा तो ये मुझे परेशान नहीं करेगा। इसका मतलब यह हो रहा है कि सूद हमारे माशरे में जो बढ़ रहा है उसकी एक बड़ी वजह कर्ज लेकर भागने वाले लोग हैं, कर्ज लेकर धोखा देने वाले लोग हैं। तो जिस तरह माशरे में सूद की कसरत है ऐसे ही कर्ज लेकर धोखा देने वाले भी बेतहाशा हैं। इसीलिए मुसलमान बड़े बड़े ताजरीन अब अपने ही गरीबों को बाकायदा कर्ज देना नहीं चाहते, क्योंकि उन्हें पता हो गया है कि हम देते हैं, हम अपने कारोबार में मशगूल होते हैं, ये लोग धोखा दे देते हैं, भूल जाते हैं, आंख मचूली खेलने लगते हैं, भाग जाते हैं, इनकार करने लगते हैं, घुमाने लगते हैं हमको। आए थे मोहब्बत से, एहतराम से मुंह बनाकर मांगे और हमने दे दिया, तो उसके बाद हमारे सर पे चढ़ने लगे। अब ऐसे जाके मांगना पड़ता है जैसे हम कर्जा मांग रहे हैं, गोया अब हम उनसे भीख मांग रहे हैं, ये नौबत तक आ जाती है। इसीलिए आदमी जब एक मर्तबा इस तरह की हरकत कर बैठता है तो वह आदमी कहता है आइंदा से अब मैं किसी को कर्जा नहीं दूंगा, कभी किसी पर रहम नहीं करूंगा, मैंने रहम किया था ऐसा सलूक हुआ। तो दोनों तरफ से भी ये सूदी कारोबार भी मजमूम है और ये कर्ज लेकर धोखा देने वाले ये भी इंतहाई काबिल मजम्मत अफराद हैं। तो अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं वान तसद्दकु खैरुल लकुम। लेकिन अगर वाकईतन कोई ऐसा आदमी है जिसे आपने कर्ज दिया है और आप जानते हैं वो बहुत ज्यादा परेशान हो गया, आप उसकी हकीकत को पहचानते हो, उसका बैकग्राउंड आपको मालूम है, कोई हादसा हो गया उसके साथ या पैसा उसके पास था, अचानक कोई घर में बीमार हो गया, पूरा पैसा सर्फ हो गया, उसके पास अब कोई रास्ता नहीं है हासिल करने का, कहां से उससे मांगा जाए, कैसे लिया जाए। वन तसद्दकु खैरुल लकुम इन कुंतुम तअलमून, अगर कर्ज देने के बाद आप माफ भी कर दो तो ये आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर है। अगर कोई ऐसा आदमी है, वो नहीं जो नहीं देता है, दादागिरी करता है तो आपने कहा ठीक है छोड़ दो इसको, वो नहीं, जो आदमी मजबूर है, गरीब है, परेशान हाल है, तो उसकी परेशानी की वजह से आपने उसका कर्ज माफ कर दिया, ठीक है मैंने दिया था, आपसे चाहिए था, मगर मैं आपको माफ कर देता हूं, अब आप मुझे पैसा न दें, अपना खुद को संभाल लें। तो अल्लाह फरमाते हैं वान तसद्दकु खैरुल लकुम इन कुंतुम तालमून, अगर आप इस तरह सदका कर देते हो, माफ कर देते हो, छोड़ देते हो, तो यह आपके लिए बहुत ज्यादा बेहतर है। अगर इसकी बेहतरी, इसका अजर अगर आपको मालूम हो, कितना बड़ा अजर मिलने वाला है अगर इसका अंदाजा हो, तो यह आपके लिए बहुत बेहतर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर कोई आदमी कर्ज देकर मजबूरी की वजह से उस आदमी को माफ कर देता है तो कल कयामत में अल्लाह तबारक व ताला के अल्लाह तबारक व ताला उसे अर्श अल्लाह अपने हशर के मैदान में अपना साया अता फरमाएगा, उसको अपने साये में जगा देगा, इस तरह उसका इस्तकबाल किया जाएगा, लोगों के सामने बाकायदा उसको एहतराम के साथ खड़ा किया जाएगा कि ये बंदा है जिसने मेरे दूसरे बंदे पर एहसान किया था, उसके साथ अच्छा बर्ताव किया था, उसे माफ कर दिया था, आज मैं इसे माफ कर रहा हूं।
अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व ताला हम तमाम मुसलमानों को एक दूसरे के साथ हमदर्दी का बर्ताव करने की तौफीक अता फरमाए। हमने जो किसी की अमानतें ली हैं, अल्लाह तबारक व ताला हमें उनकी वो अमानतें वापस करने की तौफीक अता फरमाए। हमें किसी भी तरह से एक दूसरे की माल में, जायदाद में, लेन देन में धोखा देने से हम सब की हिफाजत फरमाए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।